सो गाइस, तो अभी हम लोग फाइनली ट्रक पे हैं। ट्रक पे आज खाना क्या क्या बन रहा है ये अभी आप लोगों को दिखाते हैं। भैया बना रहे हैं खाना एंड ये आप लोग चेक कीजिए। 1 किलो प्याज को हम लोग काट दिए हैं और 1 किलो में से मात्र हम 4 ही प्याज बचा है। एंड अभी हम लोग बना रहे हैं चिकन। और फुल ब्लॉग अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। आ जाएगा मेरे चैनल पे ब्लॉग्स, तो आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। और फाइनली भैया यहाँ पे रोटी बनाते हुए हैं। तो मिलते हैं किसी लॉन्ग ब्लॉग में। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो, बाय। लॉन्ग ब्लॉग के लिए आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।